अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कैसे हो दोस्तों। आज की हमारी वीडियो सोलर इनवेरेक्स इन्वर्टर के ऊपर। ये 5.2 किलोवाट के हैं। इसके ऊपर आप डे टाइम एसी भी चला सकते हो, पानी का मोटर भी चला सकते हो, पंखे और बल्बे भी चला सकते हो, और घर का जो फ्रिज होता है वो भी आप इस पर चला सकते हो। जहाँ पे मैं गया हुआ था इन बंदे ने तो यहाँ पे लगाए थे 12 जो सोलर पैनल है वो 12 लगाए थे, 12 प्लेटें लगाए थे। और इसके ऊपर आप 16 प्लेटें भी इसके ऊपर लगा सकते हो। 8-8 का जो है ना पैनल बना के ना उसके ऊपर लगा सकते हो। इसकी गारंटी जो है ना वो है 5 साल। और आप इसको ना बगैर बैटरी भी चला सकते हो और बैटरी के साथ भी चला सकते हो। आप अगर डायरेक्ट उस पर सोलर पे चलाना चाहते हो तो डायरेक्ट सोलर पे चला सकते हो, वरना आप बैटरी पे चला सकते हो। इसके साथ वापडा की जो बिजली होती है ना, जो सरकारी बिजली होती है, वो भी आप उसके साथ कनेक्ट कर सकते हो। कभी अगर बिजली वो सोलर कम बना रहा हो तो वो जो अगर बिजली आपकी जो ना ज़्यादा वो ज़रूरत हो ना, तो वो आधी बिजली सोलर से आपको देगा और जो ना आधी बिजली जो है ना वो वापडा से। तो इसके ऊपर इन बंदों ने तो यहाँ पे लगाए थे 4 बैटरियाँ। तो आप इसके ऊपर 6 भी लगा सकते हो और 8 भी लगा सकते हो। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ बेल वाली आइकन और ऑल के बटन को भी प्रेस कर दें, ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए वीडियो की तरफ चलते और वीडियो शुरू कर देते हैं।